लाइट लाग जाए, हाँ थोड़ा लाऊं। बाकी जे म्हणजे हिशोबाने कंटिन्यू एक तास एकदम व्यवस्थित झालं, मला थोडं टेन्शन होत नाही आपलं लेक्चर फील नाही माझं बसून येणार मला सेट कर सांगितलं. Yesterday we have seen general forensic structure of Maharashtra forensic. And Hello. Yesterday we have discussed about general forensic. Then what is the Maharashtra forensic and its division. Then we have little discussion on physics division and some little about biology. Now remaining division, first I will start with narcotics and then afterwards one by one division we will discuss. Narcotics, the word narcotics derived from Greek word narcotic, narcotikos, which means state of lethargy, sluggishness. Medically, a narcotic is any drug produced for stupor, also revised pain. In ancient period, some narcotics substances used as painkiller and also for surgical, to remove surgical pains. As per section 2, 219th of NDPS Act 1985, narcotic drugs means coca leaf, cannabis leaf, opium, poppy straw, and include all medical drugs. These are the definitions as per NDPS Act. Then there are classification. Major drugs are stimulants. In stimulants, there is cocaine, amphetamine, caffeine, nicotine, force release, energy chemicals. The strongest stimulants, cocaine and amphetamines, can produce an intense rush and uncontrolled emotions feeling. Then, it includes opiates, opiate category, means sedative, hypnotic, and alcohol. They are depressant.
in depression category. Oh, but these drugs also used in depressed person. Okay, Uden psychological disorder. Then hallucinogens. We know hallucinogens are marijuana, LSD, MDMA can cause stimulation, but mostly they can cause hallucination. Something that not actually present. जब यहाँ पे कोई reaction देता है, तो immediately कोई reaction देगा. That is hallucinogens substances. Then in narcotics drugs, there is one term that is very useful. The mulabhuga as the investigation, as per as the investigation point of view. And routinely we have to know that is drugs. The punishment of all narcotic drugs depend on quantity, and in quantity there is two different parts. That is, one is small quantity and second one is commercial quantity. Depending on drug, this quantity varies. That means if you take ganja, it is 500 grams, and commercial quantity is above 1000 grams. But whether if you take heroin, yes, so small quantity is only 50 milligrams and commercial quantity is 500 grams. carries a drug which is less than small quantity, its punishment is somewhat less. But if he carries a drug which is commercial quantity, that punishment is very severe. Then this is table LSD. These are mostly party drugs, amphetamine, methamphetamine, methacholine, alprazolam. These all are synthetic drugs. Then we will first see what are narcotic drugs which are plant origin. Then we will go to synthetic drugs. This is marijuana plant. We see leaves. These leaves, these are the leaves, and these are flowering tops of the plant. And from flowering tops, we get ganja. So this type of plantation is done in rural or sometimes these marijuana or cannabis plants are also cultivated in some home also. Some cases previously reported that some people are planting this cannabis plant in home also. So is case mein kya karna chahiye ki jo bhi plant hai, agar suppose kisi ne usko ye kiya hai, plantation kiya hai, then we have to उसकी अगर केस करना है तो वो सब प्लांट जो है, पूरा प्लांट अलोंग विद रूट, उसको ये करके फिर लैब में सैंपलिंग के मतलब टेस्टिंग के लिए भेजना है. अगर कट करके वो भेज दिया, सपोज विदाउट रूट भेज दिया, तो उसमें रिपोर्ट में डिफरेंस आता है. सो देयरफॉर अलोंग विद रूट वो जो है प्लांट वो भेजना चाहिए. तो हाउ मेनी प्लांट्स वी हैव टू सबमिट फॉर टेस्टिंग? That is at least minimum 4 to 5 plants should necessary for testing. So then along with इसके साथ अगर आप हमें उसकी जो crime scene है वो ये करना है, मतलब place जो है, place identification करना है, तो उसके साथ में जो root है, roots का earth and along with controller, अगर ये दोनों भेज दिए तो हम जो crime scene है वो place भी define कर सकते हैं. ये additional ये हो सकता है. तो उसमें गांजा प्लांट जो है 2/4 ऑफ एनडीपीएस एक्ट में आता है. एंड उसके जो लीव्स है, अभी अपने जो स्लाइड्स देख रहे हैं उस स्लाइड में भांग लीव्स एंड फ्लावरिंग शूट्स वेदर ग्रीन और ड्राइड जनरली प्रिपेयर्ड कंजम्पशन बाय पाउंडिंग विद शुगर एंड स्पाइसेस टू प्रोड्यूस एन इंग्रेडिएंट ऑफ ड्रिंक्स और स्वीट मिक्स. इट इज आल्सो यूज्ड एज प्रसाद ऑफ लॉर्ड शिवा. अभी जो महाशिवरात्रि थे, इन दैट टाइम दिस भांग इज यूज्ड for consumption. So my question is that whether bhang comes under NDPS Act or not. If we see cannabis plant jo uske leaves hai aur jo weight portion bhi uske matlab leaves ko weight karke ya crush karke bana hai,
though it does not come under NDPLC Act. If you see Maharashtra, to Maharashtra mein it comes under Mumbai Prohibition Act, jo liquor ke liye hai, usme hi section hai 65 Mumbai Prohibition Act jo hai, to uske under mein ye bhang ka section hai. So bhang does not falls under NDPLC Act, but it comes under Mumbai Prohibition Act. In some places like Madhya Pradesh or some jo state hai, in their state, bhang does not comes under NDPLC or not special act to cover this substance. Then psychotropic substances as per convention and psychotropic substances 1971, psychotropic substances means any substance, natural or synthetic or any natural material in schedule 1st, 2nd, 3rd or 4th. As per section 223 of NDPLC Act, psychotropic substances means any substance, natural or synthetic or any natural material or any salt preparation of such a substance or material included in the list of psychotropic substances specified in the schedule. This is definition. So we will go list of jo hai usme what are the substances: aminorox, lisergide, khat, cathinone, cathinine wo bolte hai, phentanylene, then scovaline, then mescaline, then methacolone, then methylphenidine, then mesicor. These are the psychotropic major substances and which are manufactured by synthetic ways: phenanthrazine, barbiturate, synthetic opiates, then benzodiazepine, diazepam, lorazepam, oxazepam. These are also used for cheating or in railway passenger cheating cases. These diazepam, lorazepam are routinely used. Then methylpyrimet, methyl pyrrolone, then phenanthrazine, pentamine, piperidol, GHB, jo bolte gamma hydroxy butyric acid. These are the substances. So what precautions read any narcotics possession case, so what are the precautions necessary for sampling? So first of all, when you come when any possession case is there, the samples which received, send the sample to the lab within 24 hour. Then take sample in twice or thrice. Jab bhi jo pura quantity, suppose 1 kg of sample is there, then we have to take at least 2 to 3 sample, and out of which one sample you send to lab. And if in result you have any problem or any ambiguity, then you check the second sample also. If cannabis plant in the farm, whole plant that I already told, proper sealing, packing. If you are sending the plant sample, then we have to wrap in cloth parcel. If it is kept in polythene or such a material, then this plant material get deteriorated or wo kharab ho jayega. To uske liye wo sample cloth isme bhejna chahiye. These are the NDPs. Isme aur jo hai, two plants hai. Another plant is this opium poppy plant. Oh, this usme slide mein hai. बट ओपीएम प्लांट से भी हम जो है उसके पॉपी स्ट्रॉ बोलते हैं, जो वो इलिप्टिकल कैप्सूल रहते हैं, सो दैट आल्सो कम्स अंडर एनडीपीएस एक्ट. एंड उसको जो है क्रश करके फिर या बॉइल करके या बाय केमिकल एक्सट्रैक्शन हम लोग ओपीएम निकालते हैं. तो उस ओपीएम में अगर 0.2% से ज्यादा अगर ओपीएम में मॉर्फिन है, मॉर्फिन उसका एक्टिव इंग्रेडिएंट है. ओपीएम कंटेंस मॉर्फिन, नार्कोटिन, कोडीन, थीमिन, पापावरिन, दिस फोर फाइव अल्कलाइड्स आर देयर. बट आवर इंटरेस्ट दैट मींस इफ ओपीएम कंटेंस मोर देन 0.2% ऑफ मॉर्फिन, देन इट कम्स अंडर एनडीपीएस एक्ट, अदरवाइज इट डज नॉट कम्स अंडर एनडीपीएस एक्ट. इफ यू सी गांजा, देन इट्स यूज डज नॉट कम्स अंडर एनडीपीएस एक्ट. बट इफ यू सी ओपीएम प्लांट, इफ एनी ऑफ द पार्ट ऑफ ओपीएम प्लांट वी गेट, it comes under NDPLC Act. If we get poppy straw or husk or any part, it comes under NDPLC Act. Why this is the this plant is so serious? Because from this plant heroin can be extraction. If by chemical treatment or acetylation procedure, we say by acetylation of morphine we get diacetyl morphine, which is also called as heroin. So heroin ke hi aur do char name hain.
जैसे कि आप हीरोइन बोलते हैं, स्मैक बोलते हैं, गर्ल बोलते हैं, ब्राउन शुगर, ये फोर पॉइंट नेम्स जो है वो एक ही प्लांट के अलग अलग नेम है, मतलब एक ही प्लांट सॉरी एक ही सब्सटेंस जो है केमिकल पाउडर उसके अलग अलग नेम है। तो ये हीरोइन जो है, हीरोइन इज केमिकली प्रोड्यूस फ्रॉम दिस ओपियम पॉपी प्लांट, therefore it is very serious and it previously also 4-5 cases reported in Maharashtra, so in Bid or Sangli some jo hai rabi season mein iska ye karte sowing karte, to ye jo hai then another is cocaine, wo coca leaf jo hai wo hamare idhar jata aate hain but us coca leaf se hi extraction karke cocaine drug produce hota hai and it is also very dangerous and it comes under Indigenous Act. These generally if we see cases of Maharashtra, तो उसमें ज्यादातर केसेस we come outside Bombay, Bombay territory जो MMR होते हैं, MMR से बाहर जो MMR के रीजन से बाहर से, so उसमें ज्यादा केसेस गांजा के आते हैं and Mumbai and Pune and जो cities है उसमें heroin या cocaine उसके केसेस होते हैं। Then another one I miss from गांजा प्लांट, वन ड्रग इज आइसोलेटेड और बाय केमिकल एक्सट्रैक्शन, दैट इज चरस, चरस इज आल्सो कम्स अंडर एनडीपीएस एक्ट। दिस इज ओवरव्यू ऑफ नारकोटिक्स ड्रग्स। देन वी विल सी नाउ वी इज गोइंग टू सी प्रोहिबिशन डिवीजन। यस्टरडे आई टोल्ड दैट इफ वी सी केस स्टैटिस्टिक्स, तो उसमें क्या होता है कि जब इफ वी सी महाराष्ट्र के स्टैटिस्टिक्स, अबाउट 2 lakh केसेस रिसीव्ड पर ईयर, तो आउट ऑफ 2 lakh केसेस 1 lakh केसेस इज ऑफ प्रोहिबिशन डिवीजन। तो उसमें भी जो है आपने सुना होगा कि लैब्स के जो रिपोर्ट है वो रिपोर्ट जल्दी आती नहीं, बहुत सारे केसेस में रिपोर्ट्स को डिले होता है। तो इसमें एक चीज मेरे ख्याल से ध्यान में रखना चाहिए कि जो भी केसेस फॉरवर्ड होते हैं तो फॉरवर्डिंग टाइम कम होना चाहिए। सपोज जो इफ यू सी 100 केसेस का जो लॉट है, इफ यू सी लैब एनालिसिस, तो लैब में रिसीव टाइम जो है, इफ यू सी 100 केसेस, तो आउट ऑफ 100 केसेस रिसीव टाइम इफ आपने अगर देखा है तो 100 में से ओनली 10 केसेस जो है वो विद इन 1 month लैब में डिपॉजिट होते हैं, एंड अबाउट जो 3 months है, 3 months में 90% केसेस डिपॉजिट होते हैं, एंड जो 10% बचे केसेस वो 3 महीने के बाद में डिपॉजिट होते हैं। तो जैसे जैसे हम लोग डिपोजिशन टाइम कम करेंगे तो वैसे वैसे ये प्रोहिबिशन एंड एक्सरसाइज, मतलब जो इलिसिटली करते हैं सैंपल से, उसके रिपोर्ट लैब से जल्दी आने के चांसेस है। अभी अगर आप महाराष्ट्र का इस ईयर 2019 या 20 का अगर स्टेटस देख ले तो प्रोहिबिशन के केसेस ज्यादा पेंडिंग में है और जो रिपोर्ट है विद इन 3 months के बीच में, मतलब पहले ही सब लैब के रिपोर्ट डिस्पैच हो जाते हैं। तो ये जो प्रोहिबिशन है, बहुत सारे ऐसे ये है क्वेरीज की जो केसेस है वो कोर्ट में जाने के पहले ही वो मतलब रिपोर्ट ना होने की वजह से छूट जाते हैं। तो इसमें 2-3 चीज मैंने पहले बताया कि डिपोजिशन टाइम कम होना चाहिए। सेकंड थिंग जो है कि उसमें क्या करना चाहिए कि जो भी रिपोर्ट आते हैं तो वो रिपोर्ट कोर्ट में जानी चाहिए, क्योंकि बहुत सारी बार क्या होता है कि कोर्ट में पहले जो आपका रिपोर्ट है वो पहले रिपोर्ट जाता है, बाद में हमारा एनालिसिस रिपोर्ट आता है, तो उस केस को सबमिट नहीं होता ऐसे, इसमें बीच में आई वो का ट्रांसफर एंड ऑल दिस इश्यू। तो ये सब सभी ने ध्यान में रखना चाहिए कि जो भी रिपोर्ट है तो वो केस को ये होना चाहिए, अटैच होना चाहिए, सो दैट जो केसेस है वो कोई भी केस बिना रिपोर्ट, मतलब रिपोर्ट ना होने की वजह से छूटना नहीं चाहिए। देन प्रोहिबिशन डिविजन ने क्या है, क्राइम अंडर बॉम्बे प्रोहिबिशन एक्ट, ड्रिंकिंग ऑफ अल्कोहल विदाउट लाइसेंस, मतलब हम लोग जो केसेस करते हैं कोई भी आदमी जो है विदाउट लाइसेंस अगर अल्कोहल कंजम्पशन करता है तो इट्स कम्स अंडर इंडिपेस एक्ट। सेकंड थिंग, कोई भी जो लाइसेंस है, लाइसेंस धारक जो होते हैं वो बिलो 21 ईयर है तो उसको लाइसेंस नहीं मिलता, दैट मीन्स ही इज ड्रिंकिंग अल्कोहल विदाउट परमिशन। देन सेल एंड परचेस, इम्पोर्ट, एक्सपोर्ट, जो भी अल्कोहल है, इथाइल अल्कोहल पोर्टेबल जो होते हैं वो उसका कुछ भी सेल करना है, परचेस करना है या इंपोर्ट एक्सपोर्ट करना है तो गवर्नमेंट से परमिशन लेना पड़ता है। अगर कोई इलीगल उसका ट्रांसपोर्ट करना है देन आल्सो इट इज पनिशेबल अंडर एनडीपीएस एक्ट। मैन्युफैक्चर, ट्रांसपोर्ट विदाउट लाइसेंस, ऑल दिस कम्स अंडर मुंबई प्रोहिबिशन एक्ट। सो अलोंग विद पुलिस, एक्साइज डिपार्टमेंट इज आल्सो लुकिंग दिस केसेस एंड ऑल द सैंपल्स आर रिसीव टू लैबोरेटरीज। उसमें जो सैंपल्स आते हैं, वॉश, व्हाट इज वॉश, ब्राउनिश टर्मेट लिक्विड वॉश जो है,
मतलब इन महाराष्ट्र और इन ऑल ओवर इंडिया इफ यू सी ऑल ओवर हाथ भट्टी जो होते हैं हाथ भट्टी के केसेस होते हैं तो हाथ भट्टी के केसेस में जो उसको रसायन या सर्व बीटीएल वॉश बोलते हैं तो ये जो है आफ्टर ये डिस्टिलेशन करने के बाद जो बचा हुआ जो है दैट वी कॉल्ड एज वॉश वॉश सैंपल जो है उसमें उसमें 2-4% तक अल्कोहल अल्कोहल होने के चांसेस है देन इलिसिट लिकर अगेन हाथ भट्टी जो है कि जो ब्लैक बुल बुल जो बोलते हैं जागरी जिसको हम बोलते हैं उससे ये हाथ भट्टी का जो है सैंपल्स मिलते हैं देन कंट्री लिकर देशी दारू उसके बोलते हैं फॉरेन लिकर विदेशी दारू देन स्पिरिट स्पिरिट मीन्स एनी इथाइल अल्कोहल अबाउट 95% दैट इज स्पिरिट देन डीनेचर स्पिरिट जो स्पिरिट अदर देन स्पिरिट के बहुत सारे यूज है पोर्टेबल जो है मतलब जो ड्रिंकिंग के लिए यूज होता है उसकी उसी जो मतलब अदर मेडिसिनल यूज है देन इफ यू सी इट आल्सो यूज एट डिसइंफेक्टेंट ना वो कोरोना का इतना ये हो रहा है तो सभी जो डिसइंफेक्टेंट या सैनिटाइजर जो होते हैं तो वो सैनिटाइजर में इथाइल अल्कोहल मेन कंस्टिट्यूएंट है अबाउट 70% अल्कोहल जो है व्हिच इज यूज्ड एज डीनेचर तो डीनेचर एंड स्पिरिट जो है पोर्टेबल स्पिरिट उसमें क्या अंतर है उसमें अंतर है प्रीवियसली डीनेचर में पिरिडिन काउचेसिन या मिथेनॉल यूज होता था बट मिथेनॉल पॉइजनिंग के बहुत सारे केसेस होते थे अब डिपो ये जो है भिवंडी में केसेस हुआ था देन कोपरडी में हुआ था तो ऐसे बहुत सारे केसेस अभी पांगरमल में हुआ लास्ट ईयर लास्ट 2-3 इयर्स बैक देन इन 2004 विक्रोड़ी तो ये सारे बहुत सारे जो है मिथेनॉल पॉइजनिंग से वजह से हुआ था तो मतलब कोई आदमी है उसने 50 ml से ज्यादा अगर मिथेनॉल कंजम्पशन किया तो इट इज वो जो है वो मरने के चांसेस ज्यादा है देयरफॉर दिस डीनेचरेंट यूज किया तो अभी देयरफॉर गवर्नमेंट हैज रिवाइज एंड नाउ न्यू डीनेचरेंट आर यूज लाइक ड्यूटोनियम सैकराइड और ड्यूटोनियम हाइड्रोक्लोराइड और ऑल दिस थिंग्स देन इथाइल एसिटेट क्योंकि उसमें बिटर टेस्ट आता है बट कंजम्पशन करने के बाद मतलब कोई आदमी पी नहीं सकता वो स्पिरिट इसलिए वो डीनेचरेंट ऐड किया है देन ग्रेंज पॉलिश तोड़ी गुर जागरी दीज आर ताड़ी आपको मालूम होगा जो पाम फैमिली की जो ये है जो डेट पाम से भी ये ताड़ी निकलता है तो उसके मॉर्निंग में वो मटका लगा के फिर वो जो निकलता है जूस तो उस जूस से ही ताड़ी बनती है दोपहर तक और उस ताड़ी को फिर ये करके ये कर सकते हैं देन अगेन मोलेसेस नवसागर बियर वाइन एंड कैरामेल कैरामेल जो है कैरामेल इट इज वन सब्सटेंस कैरामेल जो है इट इज आपको पता ही होगा कैरामेल कैरामेल मींस जो शुगर है सुक्रोज जिसे हम बोलते हैं उसको अगर हमने बॉय ये किया मतलब थोड़ा हीट दिया तो हीट करने के बाद जो ब्राउनिश कलर का ये होता है सब्सटेंस उसको हम कैरामेल बोलते हैं मतलब पूरा चारकोल होने से पहले का जो स्टेज है उसको हम कैरामेल बोलते हैं एंड द प्रोसेस इज कॉल्ड कैरामेलाइजेशन तो ये कैरामेल का यूज क्या है तो ये कैरामेल जो है मतलब फॉरेन लिकर जो है उसमें एडिटिव एज अ कलर कलर के लिए यूज होता है देन दिस एविडेंसेस इन प्रोहिबिशन तो क्या क्या जो है कोई भी केस है तो उसमें क्या क्या आपको मिलने के चांसेस है स्पिरिट है देन डाइल्यूटेड अल्कोहल कैरामेल एसेंस प्रिंटेड स्कैन लेबल्स कैप्स एम्प्टी बॉटल्स ओरिजिनल सैंपल्स ऑफ सेम ब्रांड एंड सेम बैच नंबर तो एविडेंसेस कहां पे मिलने के चांसेस है क्योंकि ये जो स्पिरिट है तो ये जो जो भी कंपनियां जिसके ब्रांड जो है जो ब्रांड पे सेल होता है तो ये ब्रांड की डुप्लीकेशन होने के बहुत सारे चांसेस है बहुत सारे आपने देखा होगा क्योंकि उसकी वजह से गवर्नमेंट का जो रेवेन्यू है वो रेवेन्यू लॉस होता है इसीलिए अगर कोई भी इलिसिट मतलब जो है 420 का इसमें हम केस कर सकते तो इस केस करने के लिए हमें क्या क्या सैंपल भेजना चाहिए तो जो भी स्पिरिट का उधर मिला है कंटेनर या तो वो सब कंटेनर का सैंपल भेजना चाहिए अगर कैरामेल है तो कैरामेल इसेंस प्रिंटेड स्कैन लेबल वहां पे होंगे जो भी बैच या जो भी मेक का है वो सब लेबल एंड ऑल दिस एम्प्टी बॉटल वो एक एक सैंपल भेजना चाहिए तो ये सभी सैंपल एक एक ही बॉटल में ना भेजे वो सब अलग अलग करके वो भेजना चाहिए देन इलिसिट लिकर जो है उसमें जो जो भी हाथ भट्टी या वो बनाते उस टाइम पे मोर पावर से भी बनाते होंगे मोलेसिस देन जागरी तो ये
मोहाफ्लावर मोलेसिस एंड जार्वी, ये क्या है, इट इज सोर्स ऑफ कार्बोहाइड्रेट। तो कोई भी अल्कोहल अगर बनाना है तो कार्बोहाइड्रेट जो है उस कार्बोहाइड्रेट से हम इथाइल अल्कोहल बनाते हैं एंड वो अल्कोहल फिर डाइल्यूट करके पीने के लिए, मतलब फॉर पर्सनल कंजम्पशन और फॉर यूज एज फॉर कंजम्पशन। देन स्पिरिट, स्पिरिट से भी डिस्टिलेशन, जो भी अगर डिनेचरण भी यूज है तो भी डिस्टिलेशन करके देन यूज फॉर पोर्टेबल स्पिरिट। देन फ्रेंच कॉलिस, मिथेनॉल, नौसागर, बैटरी सेल, यूरिया, तुर्टी, धोत्रा सीड्स, कैस्टर सीड्स, इंसेक्ट। इंसेक्ट कोई ये नहीं करता, बट वो जो ये लगा है तो वो खुला रहता है, जो उसमें जो है ढक्कन विक्कन ना होने की वजह से वो इंसेक्ट और दिस थिंग्स उसमें आने के चांसेस है। ये इलिसिट लिकर का केस है। देन मिथाइल अल्कोहल के केसेस, घष्टी, खोपड़ी, ये भी बहुत सारे होता है। तो जब इफ एनीवन कंज्यूम मिथाइल अल्कोहल तो उसमें सिम्टम्स क्या होंगे, पहले हेडेक होगा, मतलब बहुत सारा सिर दर्द होगा। देन वोमिटिंग, मतलब वो वोमिट करेगा। फिर स्टोमैक, मतलब इसमें स्टमक में उसको ये होगा, आईबॉल एनलार्जमेंट, डाउजीनेस, ब्लाइंडनेस एंड लास्ट वन इज डेथ। अगर प्रॉपर ट्रीटमेंट मिल गया इन बिटवीन तो वो मतलब उसको लाइव होने के चांसेस है। तो मोहा जो है, मोहा फ्लावर, नंदुरबार, आप हम इधर महाराष्ट्र गए थे, नंदुरबार है, ऑल दिस थिंग्स देयर, दिस मोहा प्लांट्स आर प्लांटेड। एंड जो मोहा के जो फ्लावर है वो व्हिच इज रिच सोर्स ऑफ प्रोटीन्स, उसमें ज्यादा प्रोटीन्स है एंड शुगर भी है। तो प्रोटीन मतलब अगर इथाइल अल्कोहल बनाना है तो प्रोटीन्स का जरूरत नहीं, बट जो कार्बोहाइड्रेट है वो कार्बोहाइड्रेट कन्वर्ट होके फिर उससे इथाइल अल्कोहल प्रोड्यूस होता है। देन जो अनदर जो सोर्स है, सोर्स ऑफ कार्बोहाइड्रेट, जागरी गोल्ड, ये दिस टाइप का है। देन फिर फॉरेन लिकर, जो भी ब्रांड है, सपोज ये इंपीरियल ब्लू है, रॉयल स्टैग है या ब्लैक डॉग है, ज्यादातर जो डुप्लीकेट या जिसे हम डुप्लीकेट जो बोलते हैं, डुप्लीकेट लीकर, तो डुप्लीकेट फॉरेन लीकर, वो जो भी ब्रांड ज्यादा सेल होते उसी का डुप्लीकेशन ज्यादा होता है। IBRS ये दो ब्रांड है जिसका डुप्लीकेशन होने के चांसेस है। इस डुप्लीकेशन में टू थ्री पॉइंट्स है। वन पॉइंट इज डायरेक्टली मेकिंग डुप्लीकेट लीकर, दैट मींस जो ब्रांड है, सपोज आईबी है, तो आईबी में जो स्पिरिट है तो आईबी की तरह वो स्पिरिट डाल के फिर आईबी की तरह ब्रांड करके बनावट जो है डुप्लीकेट लेबल, डुप्लीकेट बॉटल या रिसाइकल बॉटल लेके फिर वो बेचेंगे। अनदर वन इज मिक्सिंग ऑफ दिस, मतलब जो हायर ब्रांड है, सपोज ब्लैक डॉग है, तो ब्लैक डॉग में लोअर लेवल का, लोअर ब्रांड का ये करने का, एडल्ट्रेशन करने का, वो भी एक टाइप का है। तो इसमें जो है केमिकल एनालिसिस करके तो जो डुप्लीकेशन है वो फाइंड आउट करना, इट इज वेरी डिफिकल्ट। वी हैव ट्राइड, आई पर्सनली आई डन पीएचडी ऑन दिस। तो उसमें जो है, व्हेन प्रीवियसली आई एम डूइंग माय इन फार्मास्यूटिकल कंपनी, तो उसमें जो इंजेक्शन है, इंजेक्शन में पार्टिकुलर मैटर काउंट हम काउंट करते थे। तो जो भी मैन्युफैक्चरर है वो डीएम प्लांट का यूज करता है, बट स्ट्रिक्ट लेवल पे ये जो डुप्लीकेशन करते हैं वहां पे उनको डीएम प्लांट होने के चांसेस तो बहुत कम है। तो वो लोग क्या करते हैं, जो भी रॉ वाटर या पोर्टेबल वाटर है वो पोर्टेबल वाटर मिक्स करके फिर ये डुप्लीकेशन बनाते हैं। तो उसको हम आइडेंटिफाई करने के लिए टीडीएस या टोटल डिजॉल्व सॉलिड जो बोलते हैं वो टेस्टिंग से हम पता कर सकते हैं। अगर बहुत सारे उसने डीएम प्लांट यूज किया तो फिर हम पार्टिकुलेट मैटर काउंट या GCPH जो है तो उससे ये पता करते हैं। बट उसमें क्या है, ये लोग भी डुप्लीकेट करते समय जो भी उस ब्रांड का अल्कोहल परसेंट है, सपोज कोई ब्रांड है अगर वो 42% का है तो उसी स्ट्रेंथ पे वो एडजस्ट करते हैं। इसीलिए सिंपली बाय मेजरिंग अल्कोहल परसेंटेज इट इज वेरी डिफिकल्ट टू फाइंड आउट डुप्लीकेशन। देयरफॉर वी हैव टू यूज सम एडवांस टेक्निक। व्हाट आई एम टेलिंग प्रीवियसली, जो भी डुप्लीकेट हुआ है तो उसको डुप्लीकेट करने के लिए हमें कुछ कंट्रोल सैंपल होना चाहिए। सपोज हियर इफ यू सी इंपीरियल ब्लू सैंपल, तो उसमें जो एग्जिबिट वन है इट इज डुप्लीकेट सैंपल एंड एग्जिबिट टू इज कंट्रोल। तो उसी बैच का, उसी सेम साइज का, मतलब सपोज इफ यू गेट डुप्लीकेशन डुप्लीकेटेड लीकर सैंपल्स ऑफ इंपीरियल ब्लू विच इज ऑफ 180 ml, देन फॉर स्टैंडर्ड आईबी सैंपल इट इज ऑल्सो ऑफ सेम साइज एंड सेम क्वांटिटी, तो उसमें क्वांटिटी होना चाहिए। देन एंड देन ओनली वी कैन गिव रिपोर्ट दैट दिस सैंपल्स आर डुप्लीकेट, अदरवाइज ओनली रिपोर्ट वी गेट दैट इट इज ऑफ सैंपल ऑफ 42% जो है स्पिरिट, उसमें 42% ऑफ इथाइल अल्कोहल।
तो प्रिकॉशंस क्या लेने चाहिए ये सैंपल भेजते समय बॉटल एंड फॉरवर्डिंग लेटर, तो उसमें सीआर नंबर होना चाहिए सबसे फर्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट, फुल नेम ऑफ एक्यूज, देन पंसा आईओ का साइन होना चाहिए, आईओ का साइन विद डेट, एंड सबसे इंपॉर्टेंट जो बात है वो बात है सील डिवाइस, जो भी हम सीलिंग के लिए यूज करते हैं वो सीलिंग करते समय उसका यूज होना चाहिए। कभी कभी क्या होता है कि कॉइन सील या कोई जो है कॉन्स्टेबल के उनके जो कैप रहते हैं वो कैप का सील यूज करते हैं डिवाइस सीलिंग के लिए, वो गलत है। जो भी अपना ऑथेंटिक सील है पुलिस स्टेशन का वो सील यूज होना चाहिए। जागरी गुड़ का जो सैंपल है तो जब है जब भी हम रेड करते हैं तो उसमें एक बात ध्यान में रखना चाहिए, क्योंकि जब भी वो सैंपल भेजते हैं तो वो खाने के लिए ये है कि नहीं, वेदर इट इज कंजम्पशन के लिए अच्छा है कि नहीं, क्योंकि वो ये कर सकते हैं कि ये गोल खाने का है, तो इसलिए हमें फूड जो है फर्स्ट वो डिस्ट्रिक्ट हेल्थ लैबोरेटरी में सेंड करना चाहिए और उनको रिपोर्ट लेना चाहिए कि ये सैंपल पोर्टेबल है कि नहीं, ये उनका रिपोर्ट होना चाहिए। ताड़ी एंड वॉश सैंपल एड कॉपर सल्फेट, जो ताड़ी या वॉश सैंपल है उसमें कॉपर सल्फेट ऐड करने की जरूरत क्या है, क्योंकि जो उसका फर्मेंटेशन है तो वो फर्मेंटेशन कॉपर सल्फेट की वजह से स्टॉप हो जाता है, इसलिए कॉपर सल्फेट यूज करना चाहिए। देन दिस टाइप ऑफ लेबलिंग नहीं होना चाहिए, जो सील है वो सील प्रॉपर होना चाहिए। देन बायोलॉजी डिवीजन जो है डिटेक्शन जो है वो हमने देख लिया था यस्टरडे, विल गो समवेयर समवॉट फास्ट। दिस इज ब्लड, उसकी जो है यदि प्रॉपर्टीज दे डेंसिटी एंड ऑल दिस दीज आर नॉट इंपॉर्टेंट। सो व्हाट मतलब ब्लड जो है ब्लड का आइडेंटिफिकेशन कैसे होता है, तो हमारे इधर जो ब्लड आता है जो बॉम्बे है हमारा बॉम्बे लैब में मुंबई लैब में जो भी अपना ये है मतलब ऑल एनिमल किंगडम जो है तो वो एनिमल किंगडम डिवाइडेड इनटू सिक्स फैमिलीज एंड वो सिक्स फैमिली का एंटी सेरा हम लोग प्रिपेयर करते हैं। उधर जो है बॉम्बे में प्राणी ग्रह है उसमें जो ये है माइस वो माइस को ये करके और उनको इंजेक्शन दिया जाता है सिक्स फैमिली का ये करके एक एक एनिमल लेके उनका ब्लड इंजेक्ट किया जाता है, फिर एंटीबॉडी उसके इसमें जो है डेवलप होते हैं वो एंटीबॉडी हम लोग निकाल लेते हैं एंड उससे जो सिक्स फैमिली का जो भी ब्लड आता है तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या होता है कि वेदर इट इज ऑफ ह्यूमन ओरिजिन उसका पता होना चाहिए। फर्स्ट क्या होना चाहिए वो ब्लड है कि नहीं, तो ब्लड है कि नहीं ये कैसे हमें पता चल सकता है, तो वो उसमें दो टेस्ट है, वन टेस्ट इज बेंजीडिन टेस्ट, तो वो बेंजीडिन टेस्ट से हमें पता चलता है वेदर इट इज ऑफ ब्लड और नॉट। तो अभी जो है सस्पेक्टेड स्टेन तो उसमें बेंजीडिन सॉल्यूशन प्लस 3% हाइड्रोजन पेरोक्साइड डाल दिया तो ग्रीनिश ब्लू कलर आ गया तो इट इंडिकेट्स दैट ब्लड इज प्रेजेंट। अगेन कंफर्मेटरी टेस्ट है थिन लेयर क्रोमेटर ऑफ स्पेक्ट्रोमेट्री और हीमेटायमिन, ये जो है ये दिस थ्री टेस्ट। अभी इसके बाद जो है ब्लड मिलने के बाद हम क्रॉस ओवर इलेक्ट्रोफोरेसिस करते हैं तो उससे हमें पता चलता है ओरिजिन वो ह्यूमन है कि नहीं, तो पहले हमें ब्लड है कि नहीं ये पता करना चाहिए। फर्स्ट वी हैव टू सी वेदर इट इज ऑफ ब्लड, देन ओरिजिन इट इज ऑफ ह्यूमन ओरिजिन, अगर वो ह्यूमन आ गया देन वी गो फॉर फर्दर फॉर ग्रुपिंग, तो उसमें हम लोग जो ग्रुपिंग करते हैं ग्रुप ए ग्रुप बी एंड ग्रुप ए बी, ये फॉरवर्ड एंड रिवर्स ग्रुपिंग करते हैं, ये दोनों ग्रुप करके फिर हम लोग देते हैं, क्योंकि जो फ्लूड ग्रुपिंग जो है फ्लूड ग्रुपिंग में डायरेक्टली ये करते हैं बट हम लोग जो ग्रुपिंग करते हैं फॉरवर्ड रिवर्स तो उसका एंटीबॉडी का ये करते हैं, एंटीबॉडी का अगर हमें एंटीजन ए मिला तो दैट मीन्स दैट इज ब्लड ग्रुप इज बी, तो ऐसे ये करके हम लोग रिपोर्ट देते हैं। तो इन इनहेरिटेंस ऑफ ब्लड ग्रुप ये दिस इज ऑल्सो इम्पोर्टेंट इन सम केसेस, जो है इफ यू सी पेरेंट तो पेरेंट अगर ये ग्रुप का है एंड पेरेंट बी मतलब माँ एंड फादर एंड मदर जो है ये अगर हम पेरेंट वन को फादर बोले और पेरेंट टू को मदर बोले तो दोनों ये ग्रुप का अगर है तो उसमें उसका बेबी जो है तो ये एंड वो का आने के बहुत चांसेस है, इसके इससे अलावा कोई भी नहीं आएगा ग्रुप का उसका जो बेबी है। तो कई सारे केसेस होते हैं तो उसमें क्या है कि जो बेबी है अगर उसका बेबी एक्सचेंज बोलते हैं कुछ हॉस्पिटल्स में बेबी एक्सचेंज हो जाता है अनोइंगली तो वो केसेस जल्दी कैसे निपटाए जाए, तो उस केस में हम इस ब्लड ग्रुपिंग का ये सहारा लेके जल्दी से जल्दी एक हमने केस किया था उस केस में
जो पेरेंट मतलब उसकी मदर थी, मदर ए ग्रुप की थी एंड उसके जो ये है पिताजी जो है वो बी ग्रुप के थे, मतलब ये तो इसमें जो चांसेस है, सॉरी ये ए एंड ओ के थे, जो मदर है वो मदर ए ग्रुप की थी एंड फादर जो है फादर ओ ग्रुप के थे, तो उसका जो बीबी है दोनों का एक्सचेंज हुआ था, तो उसमें हमने ये करके फिर पता किया था एंड उनको दोनों को ये दिया था कि ये जो है ये होने के चांसेस है। ये एक जो था एक के माता पिता ए का एक था एंड एक ओ का था एंड सेकंड जो था एक ए एंड बी का था, तो उसमें जो ब्लड ग्रुप आया था एक का ए बी था एंड एक का ओ था, तो दैट मीन्स ए बी का जो है उसके ए बी होने के चांसेस है माता पिता एंड जो दूसरा बीबी है उसका ए एंड ओ होने के चांसेस है। तो ऐसे ये करके हम लोग ये कर सकते हैं कि उसका कौन सा है। तो यूरिन स्टेन्स भी कभी कभी इसमें आते हैं कि जो भी हैंगिंग करके से कस्टडी डे थे तो उस हैंगिंग करके ये क्या है, तो उसमें यूरिन का भी टेस्ट करते हैं हम लोग, यूरिन है कि नहीं। क्लॉस्टेन ऑब्जर्व कभी कभी जो ब्लड टेस्ट है हम लोग कटिंग करके उसका जो है सीजर से कट करके स्मॉल पीसेस उससे ब्लड ग्रुप टेस्ट करते हैं। सपोज इफ इट डज नॉट कम्स देन वी रूल आउट इट बाय अंडर यूवी लाइट, डायरेक्टली उसको यूवी लाइट किया तो उसके जो एंटीबॉडी प्रॉपर्टीज वो ड्यूटरेट होने के चांसेस है, देयरफॉर प्रीवियसली वी टेक स्टेन कटिंग एंड देन प्रिकॉशंस जो है ब्लड स्टेन क्लॉथ शुड बी कंप्लीटली ड्राइड इन शैडो, जो भी हम बेचते हैं वो मैंने यस्टरडे भी बताया, अरे पार्टिकल सेपरेटली क्योंकि मिक्स होना चाहिए, ऑल दिस प्रिकॉशंस बायोलॉजिकली एविडेंस, देन देयर आर डूज एंड डोंट्स आर देयर, डू नॉट विजिट द क्राइम एज सीन एज अर्ली एज पॉसिबल, एज अर्ली एज पॉसिबल दिस इज वेरी नेसेसरी, प्रेजेंस प्रिजर्व द क्राइम सीन, जब भी इफ साइंटिफिक एक्सपर्ट को आपने बुलाया तो वो क्राइम सीन प्रिजर्व करना चाहिए उनको आने तक, क्योंकि अगर कोई भी दूसरा जो है जो सस्पेक्ट या उनके अलावा कोई अगर उसमें उधर गया प्लेस पे तो कॉन्टामिनेट होने के चांसेस है। ऑल दीज आर डूज डोंट, दिस इज अ क्राइम सीन विजिट आवर पीपल। देन बायोलॉजी जो है ग्रुपिंग करके भी कुछ केसेस हम सॉल्व करते हैं कुछ केसेस में, इन सम केसेस देयर इज पनिशमेंट, बट अगेन द कैपेसिटी ऑफ एक्सक्लूजन इज नॉट 100%। इफ वी सी ऑल होल पॉपुलेशन एंड इट्स स्टैटिस्टिकल, that means its exclusion exclusion or its discrimination power of blood grouping is very less, therefore some advancement must be there. So from 2005 Maharashtra has started this DNA, previously only Mumbai lab is doing this DNA, Mumbai lab is having DNA facility, but if you see now 5 labs are doing this DNA analysis. DNA if you see 99.9% of DNA all individual is same, all individual matlab that means all humans is same, only 0.1% is difference and we are taking advantage of this 0.1% and we are doing this DNA. In DNA there is cell nucleus, there are two types of DNA, this in cell portion there is a DNA and outside the cell there is mitochondrial cell, we can go also mitochondrial DNA also, but in this time now we are doing only cell DNA, that is nuclear DNA. जो वैटसन क्रिक मॉडल हमने पढ़ा था या बहुत सारे इसमें दिया था, जो डबल स्ट्रैंडेड डीएनए तो ऐसे प्रकार का जो है लैडर लाइक इट्स स्ट्रक्चर एंड इससे हम पीसीआर करके फिर ये करते हैं। तो डीएनए का जो है एटीजीसी सीक्वेंस है एंड उसका जो रिपीटेशन है एटीजीसी एटीजीसी ये रिपीटेशन कौन से इस पे आता है उस ये करके हम लोग ये कर सकते हैं। तो डीएनए हम कैसे करते हैं, डीएनए का प्रोसेस क्या है आपको माना मतलब मालूम होना चाहिए। तो उसमें क्या होता है, जो भी इविडेंशियल क्ल्यू मटेरियल है वो फॉरेंसिक लैब में भेजते हैं, जो सीमेन स्टैंप सीमेन स्टेन है, कोई भी बायोलॉजिकल फ्लूइड जो है सीमेन स्वेट सलाइवा ब्लड, तो ये सब सैंपल्स जो है या टिश्यू मटेरियल है बोन है वो सब फॉरेंसिक लैब में आता है। तो फिर बाद में उसका प्रेजेंस हम पहले बार जो बायोलॉजी में मैंने बताया तो ब्लड ग्रुप है क्या नहीं, ब्लड है क्या नहीं, सलाइवा है क्या नहीं, सीमेन है क्या नहीं, वो उसका पहले प्रेजेंस चेक होता है, दैट इज बायोलॉजिकल टेस्टिंग। अगर प्रेजेंट है तो उसका स्टेन कटिंग करके फिर हम लोग डीएनए एक्सट्रैक्शन के लिए डालते हैं उसका, फिर जो है डीएनए एक्सट्रैक्ट करके कटिंग जो है उस पोर्शन से डीएनए एक्सट्रैक्ट होता है। उसमें भी दो तीन जो है तरीके हैं, वो एक्सट्रैक्ट करने के बाद फिर ये करते हैं, डीएनए एक्सट्रैक्ट हो गया
तो एक्सट्रैक्टेड डीएनए एम्प्लीफाइड करते हैं, जो भी हमारा पिकोग्राम या नैनोग्राम मटेरियल है वो फिर उसका मल्टीपाई कॉपी होता है 32 टाइम्स ये करके, एंड उससे जो है रिकॉर्ड डीएनए आलील उसका कैलकुलेशन करके जो भी हमारा पॉपुलेशन है वर्ल्ड का, अब जब से ये हुआ है स्टार्ट तो अब तक, तो ये 16 एलील्स जो है दैट विल डिस्क्रिमिनेट ऑल इंडिविजुअल, एंड जो भी डीएनए प्रोफाइल है एक्सेप्ट आइडेंटिकल जगह, अगर कोई बच्चा जो जुड़वा भी अगर है तो उसका भी डीएनए प्रोफाइल सेम नहीं होगा, अगर वो जुड़वा आइडेंटिकल जायगोट मतलब एक ही एक से वो दोनों का ये हुआ है डिवीजन, देन एंड ओनली देयर इज चांसेस ऑफ दिस कमिंग, मतलब डीएनए सेम डीएनए विल कम. So this is the DNA process. DNA profile, also called DNA testing, DNA typing, or genetic fingerprinting, is a technique employed by forensic scientists to assist in the identification of individual by their respective DNA profile. DNA profile are encrypted sets of letters that reflect person's DNA makeup, which can also be used as identifier. Biological materials used for DNA. जो भी जो है biological material. Suppose containing cells with nucleus, semen, saliva, bite marks, cigarette butts, postage stamps. अगर हमने ये करके seal किया है उसको saliva लगा के मतलब लार जो होते हैं ऐसा. Then mask. मैंने सब अभी ये जो है ये आने आते समय से ये hand में लिया है. तो इसमें मेरे जो dead cell है वो transfer होने के chances से हम touch DNA करके हम लोग इससे ये कर सकते हैं. Nucleus ear wax, nasal secretion. In some cases जो है suppose some criminal जो है तो किसी जगह पे रह रहा है तो रहने के टाइम पे टूथब्रश या ऐसे कोई जो है वो यूज करता है तो टूथब्रश से भी कई केसेस में डीएनए करके मिला है हम लोग को. Then extraction of DNA. This is automated express and this is RT-PCR machine. Very small instrument is there but जो रिपोर्ट आता है वो वेरी भी बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड होता है. डीएनए हमें कहां से मिल सकता है? डीएनए एक्सट्रैक्शन तो ब्लड, सीमेन, सलाइवा, दीज आर द बायोलॉजिकल फ्लूइड्स. देन ऑर्गन्स एंड टिश्यू, बोन्स, टीथ, नेल्स, हेयर, स्किन, मसल टिश्यूज, डैंड्रफ, एबॉर्टस, फिटस, फिटल बोन, इससे हमें डीएनए मिलने के चांसेस है. दिस इज जेनेटिक एनालाइजर. देन दिस इज 3130 केसेस डीएनए के डीएनए का हेल्प लेके हम व्हिच टाइप ऑफ केसेस कैन बी सॉल्व, दैट इज रेप, मर्डर, अटेम्प्ट टू मर्डर, अननोन बॉडी आइडेंटिफिकेशन, पैटर्निटी, डेकॉयट, मास डिजास्टर एंड कैटल आइडेंटिफिकेशन. दिस टाइप्स ऑफ केसेस कैन बी एनालाइज्ड एंड एविडेंसेस जो है उसमें ब्लड एंड ब्लड स्टेन्स तो उससे हमें ब्लड मिलेगा, सीमेन, सीमेन स्टेन से स्पर्मेटोजोआ मिलेगा, देन टेप और लिगेचर मार्क्स, सलाइवा, स्किन. सो दीज आर द सोर्सेस. Then some interesting cases we will discuss one by one. We will take 2-3 minutes break. Sir, 2 minute break kyun kar? Hello, 2 minute break kyun? Wo kya sir? Kitne baje tak aapka? Adam kar. Sabhi chote hain. Pause karte hain. Ye to out. Wo hello. Tam 2 minute. Chalu 2 minute. 41 मिनिट 2-5 मिनिट हो उद्या ना 5 मिनिट थांबून घे 40 मिनिट हो बात नाही केलं हाय ना तुझं मला ऐकलं राईट आहे हा बोल बोल बघा करणार दुःख करणार चालू आहे सर.
नाही पाऊस केलं हे काही अजून 40-50 मिनिटाचं करायचं का? हा चालेल. किती वाजता पुढचं सेशन?
नाही पावणे बार ना हा सव्वा बारला चालू होईल पुढचं कोण तेच ना काल नाही का सर आले शिंदे सर लागलं तर ते असतं घ्या ते आले का पाच जण त्यांनी संपू असं काय डीएनए की ये करके इफ यू विश डीएनए एनालिसिस वी कैन सॉल्व एंड इंडिविजुअलाइजेशन और डिस्क्रिमिनेशन पावर इज वेरी गुड डीएनए जो डीएनए प्रोफाइल है वो उसका मतलब मैच होने का जो है एक आदमी का दूसरे आदमी से मैच होने का चांसेस आप अबाउट नीली है तो उसमें जो है ये जो फर्स्ट केस है विले पार्ले जो है इसके उसमें 21 ईयर फिजियो थे फिजियो है उसका रेप करके मर्डर किया था तो मर्डर मेडिकल सैंपल जो है वजन स्वैब एंड स्मियर तो उस सैंपल्स का हमने डीएनए प्रोफाइलिंग किया उससे हमें वाई फाइलर जो है दो टाइप का डीएनए टेस्टिंग होता है फर्स्ट वन इज आइडेंटिफायर आइडेंटिफिकेशन होता है डीएनए में मेल पोर्शन जो है उसका वाई फाइलर करते हैं तो ये रेप केसेस जो है उसमें फीमेल डीएनए का ये नहीं मतलब आइडेंटिफिकेशन तो करना ही चाहिए बट उस पहले वो आने के बाद हम लोग ये करके उसमें अगर है क्या नहीं वो पता कर सकते तो उसमें मेल प्रोफाइल आया था एंड वो मेल प्रोफाइल जो है जो वाले थे उसके वजह स्वैब में आए थे वो 12 जो है सस्पेक्ट उसने ये किए थे सैंपल्स एंड उस 12 में से एक केस में मैच हुआ था देन दिस वन इज अ वेरी वेल नोन केस ऑफ कोपरडी रेप एंड मर्डर केस उसमें 50 ईयर ओल्ड जो गर्ल है तो 51 ईयर ओल्ड गर्ल का रेप करके फिर किल्ड बाय 3 पर्संस तो मेडिकल एग्जामिनेशन ऑफ ऑल 3 एक्यूज्ड पर्सन एंड विक्टिम वेयर डन एंड द सैंपल्स अलोंग विद क्लॉथ ऑफ आर्टिकल्स ऑफ विक्टिम वेयर सेंट टू डीएफएसएल कलीना लैब में हमने एनालिसिस किया था डीएनए प्रोफाइल ऑफ ब्लड डिटेक्टेड ऑन वेरियस स्वैब्स क्लॉथ आर्टिकल्स ऑफ विक्टिम एंड क्लॉथ आर्टिकल 1 ऑफ द सस्पेक्ट वेयर मैच जो उसमें ब्लड आया था तो उसमें ये हुआ था नेल क्लिपिंग ऑफ द suspected accused has a mixed DNA profile which is of him and the DNA victim jo nail profile se humne DNA kiya tha to mother jo hai her first jo body mili thi to uska identification hona zaruri hai to is case mein jo bhi femur bone hume mila tha uske jo allele se jo type hum bolte hain use str ke locus hai da pa all 16 locus and uske allele hai usme 10 14 31 30 ये देन ये फादर का प्रोफाइल है तो जो भी हम मैच बोलते हैं ये 100% होना चाहिए ये फीमर बोन प्रोफाइल सपोज ये आले पे डी ये जो है ये एसटीआर लोकस पे ये 1014 आले मिला है तो ये जो 14 है 14 कम्स फ्रॉम मदर दैट मींस 10 कम्स फ्रॉम फादर देन फॉर सेकंड लोकस ये 31.2 जो है ये इधर भी है मतलब फर्स्ट हमें मदर से मैच करना है तो 32 पॉइंट ये अगर मदर का है 31.2 फादर ये अगर 100% मैच है एक भी लोकस पे अगर वो डिफरेंट आ गया तो दैट मींस दैट इज एक्सक्लूसिव केस तो जो भी हम आइडेंटिफिकेशन मतलब जो बॉडी अगर है म्यूटिलेटेड या जो पूरा ये हुआ है तो उस केसेस में हम उसका आइडेंटिफिकेशन करते हैं देन ओनली वी गो फर्दर तो जो मदर है देन जो उसका ये था फीमर बोन जो है मदर एंड एक्यूज वन एंड एक्यूज टू का ये प्रोफाइल है देन इसमें डीएनए BD1 देन डीएनए एक्सट्रैक्ट ऑफ BD2 ये अगर हमने देखा 11 14 11 14 डीएनए ऑफ सस्पेक्ट 1 डीएनए ऑफ सस्पेक्ट 2 डीएनए ऑफ सस्पेक्ट 3 सस्पेक्ट 4 ये 4 सस्पेक्ट है तो इसमें से जो है जो दोनों बीडी का सैंपल है हम लोग अगर ये पूरे एलील्स ये करेंगे एसटीआर लोकस मैच करेंगे तो जो डीए बीडी का एंड दोनों सिगरेट बट जो है उसमें इसके प्रोफाइल है दैट मींस इट इज 100% मैचिंग
तो उससे हमें ये जो है रिपोर्ट मिलता है। तो जो भी हम प्रिकॉशंस क्या कह लेना चाहिए, द ब्लड और सीमेन स्टेन शुड बी पैक्ड इन अ क्लीन प्रॉपर पेपर एंड शुड बी थरली ड्राइड बिफोर पैकिंग, सिंपल शुड नॉट बी ड्राइड बाय इलेक्ट्रिक हेयर, इलेक्ट्रिक जो है इलेक्ट्रिक हेयर ड्रायर जो है उससे ये नहीं करना चाहिए, क्योंकि उसकी वजह से उसका न्यूक्लियस जो है न्यूक्लियस ब्रेक होने के बाद हमें डीएनए को फैलाने के चांसेस कम है। ये दीज आर द प्रिकॉशन। टिश्यू मटेरियल जो है, तो अगर आप लोगों को कुछ टिश्यू मटेरियल भेजना है तो अबाउट 50-100 ग्राम का टिश्यू सैंपल होना चाहिए, वो सैंपल नॉर्मल सलाइन में ये करना चाहिए। उसमें किसी भी तरह जो है पीटर्स या ऑल दिस प्लेसेंटल टिश्यू, तो जो फॉर्मेलिन है वो फॉर्मेलिन यूज नहीं करना चाहिए। जब भी हम आइडेंटिफिकेशन करना है तो टूथ जो है टूथ में पल्प होता है और उससे हमें डीएनए के आने के चांसेस बहुत ज्यादा है, इसलिए वो मोलर टूथ भेजना चाहिए। हेयर सैंपल शुड बी प्लक फ्रॉम स्कैल्प, अगर वो कट करके हेयर सैंपल भेज दिया तो उसमें कुछ भी अगर बिना रूट का हेयर है तो उससे डीएनए आता नहीं, तो अगर रूट का हेयर है देन एंड देन ओनली वी गेट हेयर। बोन रैप शुड बी बोन जो है क्लीन करके रैप करना चाहिए, विजिट द क्राइम सीन अगेन अगेंस्ट, देन प्रिजर्व क्राइम सीन प्रिजर्व करना चाहिए, देन यूज मैग्नीफाइंग, जो भी माइन्यूट हेयर या कुछ जो है वो पीसेस हमें मैग्नीफाइंग लेंस से मिल सकते हैं, देन अगेन बेयर हैंड से लेना चाहिए, हैंड ग्लोव यूज करना चाहिए, फोर्सेप जो है फोर्सेप का यूज करना चाहिए। ऐसे इस तरह जो ब्लड स्टेन है अगर वो वेट ब्लड स्टेन है तो वो कॉटन क्लॉथ से हमें उसका स्टेन बनाना चाहिए, देन लिक्विड सैंपल जो है लिक्विड सैंपल ये इस तरह वो इसमें वायल में लेना चाहिए। जो हेयर लोग हम लोग निकालते हैं उस टाइम में क्लीन होना चाहिए, एंड अगेन कोई सेक्सुअल असॉल्ट का केस है और विक्टिम्स की जो है प्यूबिक हेयर सैंपल लेना है तो वो कॉम्बिंग करके लेना चाहिए, ना कि वो कुछ शेविंग या इस तरीके से नहीं लेना चाहिए। देन ब्लड स्टेन ये जो है ब्लड स्टेन लेना चाहिए, फ्रेश टिश्यू 50 ग्राम होना चाहिए, दिस इज एयर ड्राई करके फिर सैंपल भेजना चाहिए। ये इस प्रकार से जो है बोन स्कल्स ऊपर जो इम्पोजिशन प्रीवियसली होता था जब डीएनए ने, अभी डीएनए करके हम डायरेक्ट पता कर सकते हैं कि 100% मैचिंग है कि नहीं। दीज आर द आइडेंटिफिकेशन फॉर्म, ये लैब से एंड जो भी आपको ये करना है वो मेडिकल ऑफिसर का उस पर सील होना चाहिए। Then I will orally tell one two cases, then we will go further. एक केस में क्या होता, हमारे लैब जो है in previously I am working with Kalyana lab, तो उस समय क्या हुआ कि एक जो है किसी जगह पे एक आदमी को जला गया था और कुछ बोन पीसेस था, तो बोन पीसेस देखने के बाद तो ये ह्यूमन का स्केलेटन है ऐसा तो हम ये हमें पता चला कि यार ये तो इसका मतलब किसी आदमी को जलाएगा, तो उसके बोन सैंपल जो है बोन सैंपल लैब में भेज दिया। भेज देने के बाद जो भी सैंपल है उसका प्रोफाइल आ गया, ACRPC-173 का केस था तो जो प्रोफाइल है वो ऐसे हमने प्रिजर्व करके रखा। बाद में जो इन आयो जो केस के थे उन लोगों ने सर्च चल रहा था किसी का केस है किसका ये मतलब बॉडी किसका है वो कुछ भी पता नहीं था। आफ्टर 5-6 बार कोई सस्पेक्ट जो है सस्पेक्ट ये पता चला कि पुलिस को पता चला कि ये जो है ये सस्पेक्ट ने ये आदमी को उस जंगल में जाके कुछ पेट्रोलियम या ऐसे पदार्थ मतलब जो है इनफ्लेमेबल सब्सटेंस डाल के उसको जलाए, तो उसका ये होना चाहिए फर्स्ट थिंग क्या है कि आइडेंटिफिकेशन होना चाहिए किसको जलाए। तो फिर उनको जो है जो आदमी का पता चला तो फिर उन्होंने उनके माँ बाप जो है पेरेंट्स उनके पेरेंट्स का ब्लड भेज दिया माँ का ब्लड भेज दिया। इसमें सबसे पहले क्या है कि जो भी है मैटरनल उसकी जो है तो माँ का सैंपल वो बहुत जरूरी है, अगर वो मिला अगर वो माँ का सैंपल नहीं है और आइडेंटिफिकेशन करना है देन वी गो फॉर दूसरे जो रिलेटिव उसका फादर या उसके बच्चे या उसके ग्रैंड पेरेंट, बट फर्स्ट थिंग अगर माँ है तो सेंड मदर सैंपल मदर ब्लड सैंपल। तो इस केस में पेरेंट का सैंपल आ गया, फिर मैच करने के बाद पता चला कि जो मरा हुआ आदमी है वही उसका है मतलब उसका बेटा है, तो अभी ये करना था कि क्या किसने उनको मारा क्या वजह ऑल दिस थिंग्स। तो बाद में इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर था उसको पता चला कि इन लोगों ने उसको जो एक फोर व्हीलर है उस फोर व्हीलर में बिठा के उस जंगल में डाल के मार दिया। तो फिर वो फोर व्हीलर पुलिस लोगों ने सीज किया, सीज करने के बाद पुलिस जो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर है
उन्होंने लैब में इंक्वायरी किया कि ये जो है व्हीकल है वो इंस्पेक्शन के लिए हम लोग लैब में लेके आ रहे, तो फिर हमारा टाइम लेके उन्होंने वो व्हीकल लैब में लेके आए। फिर पूरा वो उस टाइम उनके साथ जो है वो सस्पेक्ट भी था, वो सस्पेक्ट बोल रहा था आप कितना भी ढूंढो क्योंकि 5-6 मंथ हो गया, उन्होंने पूरा वॉश विश करके क्लीन किया था। तो हमारे जो ऑफिसर थे वो ऑफिसर वो सैंपल ये कर रहे थे, चेक कर रहे थे ब्लड कहाँ मिल रहा है, किधर हेयर है क्या, किधर टिश्यू है, कुछ भी नहीं मिला। फिर ऐसे बोलते बोलते मतलब जो ये डायलॉग चल रहा था उस डायलॉग के भी दौरान ये हुआ कि पता चला कि वो जो सस्पेक्ट है उसने उस जो है जिसको मरा हुआ था उसको फ्रंट सीट से लेके गए थे। फिर हम लोगों ने जस्ट ऐसे जो सीट बेल्ट है सीट बेल्ट ऐसा ऊपर उठाया, तो सीट बेल्ट उठाने का वो सीट बेल्ट में हमें एक ब्लड स्टेन मिला। तो वो जो सीट बेल्ट है वो सीट बेल्ट का स्टेन हमने निकाला, फिर लैब में लेके गए, लैब में उसका डीएनए का जो है पहले आइडेंटिफिकेशन वो ब्लड है ब्लड फिर ह्यूमन है, देन वी गो फॉर डीएनए। तो उस डीएनए करने के बाद ये हुआ कि उसका जो प्रोफाइल है जो पहले हमें फीमर बोन वो प्रीवियसली आया था उस फीमर बोन के प्रोफाइल से टैलीज, तो दैट मीन्स उसने जो केस हिस्ट्री है उसके हिसाब से सब एविडेंस मिलने गए और वो केस प्रूव। तो सबसे जरूरी क्या है कि जो भी सैंपल्स है वो सैंपल्स जल्दी से जल्दी भेजना चाहिए, जैसे जैसे हमें मिलते हैं वैसे वैसे तरह वो सैंपल लैब में डिपॉजिट करना चाहिए। क्योंकि एक केस क्या होता है, एक जो है मैं अभी आपको एक केस बताता हूँ उस केस में क्या हुआ कि जब ये ब्लड सैंपल डिपॉजिट जो है, तो ये केस बताने के बाद आपको पता चलेगा कि व्हाट इज नेसेसरी, व्हाई इट इज नेसेसरी to deposit all the exhibits as early as possible. So in that case, usme kya hua? One jo doctor tha, ek doctor, uski nurse ya assistant jo hai, uske saath kuch illegal affair hai. Unko beech mein kuch din affair chalne ke baad, unke beech mein jhagda ho gaya. Jhagda hone ke baad doctor ne us nurse ko maar diya. तो मारने के बाद वो पता चला जो जहाँ पे उस मतलब उसको ये किया था मर्डर किया था उस क्राइम सीन पे एक सिगरेट बट मिला। तो सिगरेट बट मिलने के बाद पुलिस ने फोन कॉल एंड ऑल दिस थिंग्स वो सब ये करने के बाद उनको पता चला कि अरे दिस पीपल हैज उसको मतलब चाकू या कुछ ऑब्जेक्ट से उसको मार दिया है। तो बाद में फिर मारने के बाद वो सिगरेट बट पुलिस ने सीज किया, पुलिस स्टेशन में रखा, एंड आफ्टरवर्ड्स कुछ दिन बाद उसको वो सस्पेक्ट भाग गया था, वो आफ्टर वन मंथ वो आ गया, फिर वो ग्लव्स का ब्लड सैंपल्स एंड जो मैं थे वो सभी सैंपल एक साथ में लैब में डिपॉजिट किए। तो जब एक केस ट्रायल को स्टैंड हुआ उस टाइम व्हाट हैपन, जो डिफेंस लॉयर जो है उन्होंने ये किया कि जब मतलब अभी मैं आपको पहले रिजल्ट बताता हूँ फिर उसने कैसे ये किया दैट आई विल टेल। जो सिगरेट बट था जो विच इज कलेक्टेड फ्रॉम सीन ऑफ क्राइम, दैट सिगरेट बट हैज वी गॉट डीएनए प्रोफाइल एंड विच एग्जैक्टली मैच विद द सस्पेक्ट एक्यूज, एंड बाकी जो है आइडेंटिफिकेशन वो तो सब हुआ था, जो मरा हुआ आदमी जो मरी हुई लेडी है उसका आइडेंटिफिकेशन वो सब हुआ था, उसमें कुछ प्रॉब्लम नहीं था। बट जो सीन ऑफ क्राइम्स वेरी वाइटल एग्जिबिट जो है उसमें जब कोर्ट में ट्रायल चालू हुआ तो उस टाइम उस डिफेंस जो है डिफेंस ने स्टैंड लिया कि जब इसको ये जो है कस्टडी में लिया उस टाइम उसको सिगरेट ये करने के लिए बोला, फूकने के लिए बोला, एंड दैट सिगरेट बट पुलिस हैज प्लांटेड एंड दैट कलेक्टेड एंड आफ्टरवर्ड्स इट सेंट टू लैब। तो ऐसे मतलब अगर ये सिगरेट बट जब सीन ऑफ क्राइम पे मिला था उसी टाइम लैब में अगर डिपॉजिट किया होता तो ये डिफेंस लॉयर जो है उसका स्टैंड वो कुछ ये नहीं होता। तो इस टाइप के होता है, देयरफॉर जो भी एग्जिबिट है जैसे जैसे आपको मिल रहे हैं वैसे वैसे अपने लैब में डिपॉजिट किया था। कुछ इधर कुछ केस है, केस वन जो है साउथ अफ्रीकन मॉडल केस, उसमें जो साउथ अफ्रीकन मॉडल जो है वॉज इंटॉक्सिकेटेड एंड रिपीटेडली रेप्ड बाय 2 पर्सन, तो दोनों ने उसके साथ रेप किया था। सीमेंट स्टेन वॉज फाउंड ऑन अंडर गारमेंट ऑफ विक्टिम, जो मतलब साउथ अफ्रीकन मॉडल थी उसके अंडर गारमेंट पे सीमेंट स्टेन आ गया, फिर हमने स्टेन का जो है एंड कार कुशन उसको कार ने रेप किया था, कार कुशन एंड सीमेंट स्टेन जो है अंडर गारमेंट की दोनों सीमेंट स्टेन मैच हो गए, उसका डीएनए प्रोफाइल करके दोनों में से एक जो सस्पेक्ट है उससे टैली हुआ था। देयरफॉर दिस केस गेट प्रूव कि उसके साथ रेप करके फिर मर्डर हुआ है। ये केस टू जो है किडनैपिंग है, थ्री ईयर जो बॉय है उसको किडनैप चाइल्ड को किडनैप किया था
and then murder for ransom of 50 lakh only. The body was burnt remote place and recovered highly mutilated. जो है मतलब जो body मिला था पूरा कुछ भी उससे पता नहीं चल सकता था कि वो इसका body थी. फिर उसके जो है skull फिर lab में भेजे गए और वो lab से भेजने के बाद उसके parents का पता parents का जो है parents के साथ identification करके वही जो है mutilated body ये इसका है ऐसा पता चला था. ये third के जो है citizenship मर्डर ऑफ अ सीनियर सिटीजन बाय सन. उसके बच्चे ने उसको मर्डर किया था और वो बालकनी में रख दिया था. ये भी केस है. ऐसे बहुत सारे केस है. सीरियल कुर्ला में एक सीरियल रेपिस्ट था उसका भी ये हुआ था. वो मतलब 1000 वी हैव टेस्टेड जो पर्सन से सस्पेक्टेड 1000 पर्सन सस्पेक्टेड चेक किया एंड देन वी गॉट एक्यूज. तो दिस टाइप्स ऑफ केसेस चाइल्ड अबडक्शन केसेस देन उसमें जो है ये वो बहुत सारे केसेस में जो बच्चे हैं बच्चे एक्सचेंज होते हैं तो एक्सचेंज के केसेस में इट इज वेरी सिंपल. उसका जो है दोनों बच्चे का सैंपल लेने का एंड जो उसके फादर मदर है उनका सैंपल लेकर का देन वी कैन गेट दिस. देन सिक्स के जो इट इज वेरी डिफिकल्ट केस. इन दिस केस A victim was a blind girl, 19 years old. The accused living nearby and took advantage of her physical disability. So, उसको मालूम ही नहीं था कौन उसका. वो बाद में वो pregnant हो गई. Any issue? Problem है कुछ? नहीं चाबी ड्रॉप नहीं चेंज कर तो वो pregnant होने के बाद उसने जब बेबी को ये दिया जन्म दिया तो मतलब न्यू बॉर्न चाइल्ड बर्थ डेड. तो फिर बाद में हमें हम लोग विक्टिम है विक्टिम का ब्लड सैंपल वो तो उसका ही बच्चा था दैट गेट्स मैच एंड जो सस्पेक्ट थे उधर थे वो सस्पेक्ट ये करने के बाद उसका फादर जो है वो मतलब पता चला. This is IT professional. This is well-known case. उसमें भी ये हुआ था. Murder and rape innocent teenager developing city Aurangabad. This case also we have submitted. तो this type of cases हमने सवाल किए. इन और एक जो है अभी इधर एक केस हुआ था नासिक में 1-2 years back. तो उस केस में क्या हुआ था कि नासिक सिटी जो है क्राइम यूनिट के पीपल्स they are taken some peoples in custody. और जो मतलब धरपुड़ी जो है उस केस में कुछ सस्पेक्ट लिए थे और उनके साथ इंटरोगेशन कर रहे थे. तो उस इंटरोगेशन में उनको पता चला कि ये लोगों ने जो मोबाइल से उस मोबाइल में कुछ वीडियो है और वो वीडियो में कुछ जलाने का है मतलब कुछ जला रहे हैं उसको जलाते समय वो लोग हंस रहे ऐसा एक वीडियो था. जब डिटेल उनको इंटरोगेट किया तो उन लोगों ने बताया कि हम लोगों ने एक आदमी जो है 1-2 months बैक उस आदमी को मार दिया है एंड मारने के बाद उसको जला दिया है और वो जलाने का वीडियो. तो फिर दे हैव सम टेकन सम एग्जिबिट्स दैट्स ब्रूम जो झाड़ू बोलते हैं हम खेल सुनी पाप फैमिली से वो जो निकालते हैं तो उस ब्रूम एंड ऑल दो 2-3 सैंपल्स दे हैव गॉट वी हैव टेस्टेड बट दे आर वी आर टेस्टेड फॉर बायोलॉजिकल सैंपल्स बट देयर इज नो बॉडी फ्लूइड्स सीमेन स्वेट्स अलावा कुछ भी नहीं था. फिर हम लोगों की टीम उस क्राइम सीन पे चली गई. क्राइम सीन जाने के बाद वो तो मर्डर 1-2 months गैप हुआ था तो फिर हमने पूरा सर्च किया तो जो 10x10 का एक रूम था और अंदर एक छोटा सा टॉयलेट अटैच टॉयलेट जो है इस टाइप का वो क्राइम सीन था उस जगह पे गए. तो फिर हम लोगों ने पूरा सर्च किया तो जो ये दीवार है दीवार पे जो मच्छर मारने के बाद जैसा ब्लड स्टेन होता है उस टाइप का एक स्मॉल इतने साइज का ऐसा एक स्टेन मिला तो वो स्टेन हमने स्क्रैप करके ले लिया. फिर वो ड्राई स्क्रैपिंग लिया फिर हमें पता चला क्या रहा इसको ये इधर ही जो है वहां पे उन्होंने ये किया था मर्डर किया था कुछ जो वेपन से. तो फिर उधर हमने चेकिंग किया वो टाइल्स पे तो कुछ भी नहीं आ रहा था क्योंकि 1 month हुआ था. बीच में उन्होंने बाद में कुछ पूजा वीजा किया थी
एंड पूरा वॉश करके तो मतलब उधर स्टे नहीं आया। फिर हमने जो है वो टाइल्स जो है ऊपर के टाइल्स निकाले तो हमें नीचे कुछ ब्लड स्टेन मिला, वो ब्लड स्टेन भी कलेक्ट किया। ये सब क्राइम सीन होने के बाद जहाँ पे जला दिया था उस जगह पे हम लोग गए तो वो रिवर का बैंक था और रिवर बैंक में उसने जलाया था, वो उधर एक कादवा नदी जो है उस बैंक पे उन लोगों ने जलाया था। तो उधर बहुत सारे प्राणी के भी बोन थे जहाँ पे जलाया, उन लोगों ने कुछ बोन के कलेक्ट किए थे तो वो जल नहीं रहा था, इसलिए उन लोगों ने क्या किया जो पत्थर है वो पत्थर डाल के वो बोन के पीसेस किए और वो पीसेस फिर रिवर में बेयर डाल दिए। तो रिवर में डाल देने के बाद हम लोगों ने उधर कुछ जो मछुआरे है वो थे देन वी कॉल्ड देम एंड टेल लुक जो है पानी में कुछ मिलता है क्या, तो उन लोगों ने एक दो बोन पीसेस निकाल लिए। फिर हम लोगों ने वहां सीज किया अगर कुछ जो है पार्शियली बर्न बोन है तो उसमें डीएनए को फैलाने के ज्यादा चांसेस है। हम लोगों ने पूरा सर्च किया, उस टाइम हमारे साथ वो जो जिन्होंने ये किया था तो उसमें से एक जो लड़का है उसने बोला कि तीन चार लड़के थे उसमें, तो एक लड़के ने बोला कि हम लोगों ने इधर इसको मार दिया है। फिर हम लोगों ने मतलब मारने के बाद एक आदमी ने हमारे इसमें एक बोन का पीस जो है इस टाइप का ऐसा पीस बाजू के साइड में फेंक दिया। वी हैव सीज फॉर्चूनेटली बहुत सारे बोन थे बट आदमी का जो बोन है एक हमें बोन पीस मिला वो लगा कि अरे ये आदमी के जैसे, बाकी जानवर को तो बोन हमें पता चलता है देख के अरे ये नहीं हो सकता, तो ये लगा कि अरे ये सस्पेक्ट हो सकता है। फिर ये सब सैंपल हमने ले लिए, उन्होंने वो टू व्हीलर पे लेके गए थे, टू व्हीलर भी हमने बहुत सारा सर्च किया बट उसमें कुछ ब्लड स्टेन हमें मिले नहीं। फिर बाद में लैब में आने के बाद जो फर्स्ट जो ब्लड स्टेन मिला था हम लोगों को दीवार पे इस टाइप का, तो उस स्टेन से हमें प्रोफाइल मिला। देन जो हमें बोन मिला था जो बाजू में फेंका वो भी बोन, तो वो बोन एंड दिस ब्लड स्टेन प्रोफाइल दे आर सेम। तो फिर हमें इसका आइडेंटिफिकेशन होना जरूरी है, उसके लिए हमें उसके पेरेंट्स से उसके पेरेंट मतलब उसकी माँ के एक ब्लड सैंपल मिल गया वो लैब में भेज दिया, उससे वो मैच हुआ एंड दिस टाइप ऑफ केस गेट फॉरवर्ड। सो दिस इज द डीएनए सेक्शन। जो भी केसेस है इसका इंडिविजुअल मतलब डिस्क्रिमिनेशन पावर जो है वेरी गुड एंड एनी केस कैन बी प्रूव। इसमें और भी है कि जो कुछ केसेस है कि आइडेंटिफिकेशन जो है देर आर टू थ्री टाइप्स आइडेंटिफिकेशन करते हैं। आइडेंटिफिकेशन से हमें जो भी इंडिविजुअल बस कुछ अगर स्टेन से वो बहुत ज्यादा मिक्सिंग है, सपोज पांच छह आदमी ने एक इस पे ब्रेआरएफ किया है ऐसे, तो उसका डिस्क्रिमिनेशन जो है वो कम होते जाता है। तो इसके लिए वाई फाइलर है, तो मतलब कोई भी उसके मेडिकल सैंपल है तो उसमें दो प्रोफाइल आएंगे, फर्स्ट जो है प्रोफाइल है उसका मदर का आएगा मतलब जो विक्टिम है विक्टिम का आएगा एंड अनदर प्रोफाइल जिसने रेप किया है उनके आएंगे। तो उससे हमें ये वाई फाइलर अगर हमने किया तो फीमेल फ्रैक्शन वो चला जाएगा एंड ओनली मेल फ्रैक्शन इज देयर, तो उस मेल फ्रैक्शन से हम लोग डिस्क्रिमिनेशन मतलब हम बढ़ा सकते हैं। तो इस टाइप का ये कर सकते हैं। कोई अगर केस है उसमें उसके मैटरनल से मतलब माता पिता नहीं है तो अगर हमारे उसके ब्रदर अगर ये है तो ब्रदर का हमें टैली करना है तो ये इस वाई फाइलर से हम लोग कर सकते हैं। कुछ केसेस ऐसे होते हैं कि जो भी झगड़ा होता है कुछ के अभी एक लास्ट ईयर हमारे इधर केस आया था, उस केस में व्हाट हैपन कि वो जो ये है मतलब वो जो बच्चा था तो उसके ग्रैंड पेरेंट जो है मतलब फादर के साइड से पैटर्नल साइड के ग्रैंड पेरेंट तो वो बोल रहे कि ये बच्चा जो है वो हमारा नहीं है, उसके उन बच्चे के मतलब जो मम्मी थी मम्मी जो ये थी लाइव अलाइव थी और उसके जो फादर है वो मर गए थे और उनके मतलब अभी उनके ग्रैंड पेरेंट पैटर्नल ग्रैंड पेरेंट से ये करना है। तो हमारे डीएनए की एग्जिस्टिंग जो है आइडेंटिफायर उससे तो खाली हम ग्रैंड पेरेंट मतलब मदर एंड फादर है या उसके बेटा बेटी है तो उनसे ही टैली कर सकते हैं, ग्रैंड पेरेंट से टैली नहीं कर सकते। तो इस केस में हमने जो हमारा एक्स एसटीआर जो है एक्स एसटीआर का एनालिसिस का यूज किया एंड उससे वो पता चला कि उसकी ग्रैंड पेरेंट है। तो डिपेंडिंग ऑन केस वाई फाइलर यूज करते हैं कभी एक्स फाइलर यूज करते हैं तो अलग आइडेंटिफिकेशन है। तो डिपेंडिंग केस सैंपल्स दिस इज वेरी कॉम्प्लिकेटेड एंड ऑल दिस थिंग्स डिपेंडिंग ऑन एक्सपर्टाइज ये सब पता चल रहा है कि क्या करना है क्या नहीं। तो अभी हम शॉर्ट में टॉक्सिकोलॉजी जो है पॉइजनिंग के केसेस है वो ये करेंगे। पॉइजन पॉइजन व्हाट इज मीन बाय पॉइजन, तो पॉइजन क्या है, पॉइजन इज अ सब्सटेंस व्हिच व्हेन इंट्रोड्यूस्ड इनटू लिविंग ऑर्गेनिज्म इनसफिशिएंट अमाउंट मे हैव एन इंजुरियस और डेडली इफेक्ट दिस इज कॉल्ड पॉइजन। तो एनीथिंग इन एक्सेस आपने अगर पानी भी ज्यादा लिख दिया
So that is poison. Anything in excess is poison. This is chart for poisoning. Poisons are there. There are some plant poison, animal poison. तो उसमें जो samples हम लोगों को मिलते हैं. This is stomach, intestine, then liver, kidney, brain, lungs, spleen. These are all visceral samples. The अगर कुछ उसमें articles है, pesticide container, कुछ tablet भी लेके आए. तो that article, कुछ injection लेके कुछ ने ये किया है. तो this type of articles should be sent to the lab. This is poisoning case. तो उसमें टॉक्सिकोलॉजी में कुछ अगर किसी को पहले मार दिया है तो इस बाद में कुछ हैंगिंग किया है तो उसमें पॉइजन अगर मिल गया तो वो केस चेंज हो जाएगा. तो दिस टाइप ऑफ केसेस जो है अटेम्प्ट टू मर्डर देन कॉजिंग हर्ट थेफ्ट चीटिंग पॉइजनिंग ड्राउनिंग बर्निंग रेप आईपीसी अबॉर्शन ड्रग ट्रैफिकिंग मुंबई प्रोहिबिशन एक्ट दिस टाइप ऑफ केसेस इसमें आते हैं प्रायोरिटी गिवन. तो इसमें किस केसेस को हम लोग प्रायोरिटी देते तो कस्टडी अगर कोई लेते तो उस केस को हम लोग प्रायोरिटी देते देन पब्लिक इंटरेस्ट केस कोई डेथ होने के बाद बहुत सारे ये हुआ है पब्लिक इंटरेस्ट पर गया तो इस तरह से नहीं मारा है तो अगर कुछ कॉन्सिक्वेंसेस है तो देन दिस टाइप ऑफ केस वी आर गिविंग प्रायोरिटी. देन फार्मा सुसाइड केस जो है अभी महाराष्ट्र में बहुत सारे फार्मा सुसाइड होते तो उस केसेस को भी हम लोग प्रायोरिटी के बन देते हैं. एनडीपीएस एक्सप्लोजिव केसेस वाइल्ड केसेस जो है स्नेक एनिमल एंड फॉरेन जो है अगर कुछ किसी का इंश्योरेंस पॉलिसी है तो उसको भी हम लोग प्रायोरिटी देते हैं. तो पॉइजन जो है पॉइजन डिफरेंट टाइप के पॉइजन है कुछ पॉइजन एनिमल इसके भी होते हैं. इफ यू सी दिस इज द तुरा एंड दिस इज अगेन पॉइजनस दिस इज अनदर प्लांट दीज आर प्लांट पॉइजन ये दिस जो है इट इज कैस्टर और उसको हम कनेर बोलते हैं मराठी में. दिस इज वेजिटेटिव पॉइजन. देन दिस इज कराटे जो बोलते हैं इट इज अगेन सिंथेटिक पॉइजन इट इज नॉट वेजिटेटिव पॉइजन. विसेरा सैंपल उसका फिजिकल पहले हम लोग एग्जामिनेशन करते हैं देन कटिंग एक्सट्रैक्शन केमिकल टेस्ट अल्कोहल साइनाइड अदर दिस टेस्टिंग्स देन अगेन गैस क्रोमेटोग्राफी आईसीपी ईडीएफएसआरएफ दिस सैंपलिंग करके देन साइकोलॉजी डिवीजन उसमें जो है कोई भी सबस्ट्रेट बोलते हैं उसको तो उसका साइकोलॉजिकल प्रोफाइलिंग करते हैं अवेलेबिलिटी ऑफ इंफॉर्मेशन एंड पॉलीग्राफ जो भी अगर नाक एनालिसिस करना है तो उसको कुछ जो सोडियम पेंटाथियोल है वो जो ड्रग अंडर मेडिकल सुपरविजन उसको दिया जाता है एंड उसके जो है वो उसको कुछ जो है वो बता के फिर उसके उसको जानकारी अगर है तो वो सेमी कॉन्शियस स्टेट में वो उस क्राइम के बारे में जानकारी लेना. अगेन अनदर वन जो है पॉलीग्राफ जो बोलते हैं पॉलीग्राफ उसमें ऑटोमेटिक रिस्पॉन्स एंड जो अगर वो कुछ लाइव बोल रहा है मतलब कुछ ये बोल रहा है तो उसके रिस्पॉन्सेस ये चेक किए जाते हैं और उससे पता चलता है कि ये देन दिस वन इज ब्लड प्रेशर दिस प्रोफाइलिंग इज डन रेस्पिरेटरी रेट देन इलेक्ट्रोडर्मल एक्टिविटी उसको स्वेटनिंग आता है कि नहीं ब्लड प्रेशर अगर नॉर्मल क्वेश्चन का उसका रिस्पांस एंड दिस जो है कंट्रोल क्वेश्चन उसको पूछने के बाद उसका रिस्पांस में अगर ये अंतर आता है दैट मींस उसको उस क्राइम या उसके बारे में कुछ जानकारी दिस इज रेस्पिरेटरी रेट then this is electrothermal activity blood pressure heart rate so this is psychological profiling scoring pattern of comparison question test usko jo response is on relevant comparison then deception if response on comparison relevant then truthful jo same hai agar uska jo response hai if we see wo sab jagah same hai that means there is no ye ye ek case agar dekhe to isme iska jab usko pucha aur usko malum hai उसका रिस्पांस जो है दैट मींस इट इज गिल्टी ये पैटर्न हम लोग देखेंगे तो तीनों इसमें से इसमें डिफरेंस आता है दैट मींस इट इज गिल्टी सेम इज देयर डिसिप्टिव रहा दिस इज डिसिप्टिव रहा इसका रिस्पांस जो है रिस्पांस अलग आएगा ट्रूथफुल रहा एंड दिस इज अगेंस्ट सबस्ट्रेट उसको अलग कमरे में रखा जाता है कोई किसको दबाओ या जो है डिफेंस विल टेक दैट उसको कुछ ये किया टॉर्चर किया तो मतलब वो अलग कमरे में रखा जाता है. द सब्जेक्ट सिट्स विद आईज क्लोज फॉर ऑडियो ऑडिटरी प्रोब्स देन ही इज ओनली एक्सपेक्टेड टू लिसन और वॉच प्रोब्स द सब्जेक्ट इज नॉट एक्सपेक्टेड टू रिस्पॉन्ड द प्रोब्स द सब्जेक्ट इज अटेंटिवनेस एंड प्रेजेंस ऑफ मेंटल एक्टिविटीज आर मॉनिटर्ड द प्रोब्स आर प्रेजेंटेड इन सिक्वेंशनल ऑर्डर क्रिएट द दिस टाइप ऑफ रिस्पॉन्सेस चेक
and from this we get what is he is telling truth or lie. Points to remember, these are the points. You may take slide. Then ballistic examination. In ballistic examination, we will take 1 minute break. 8 minute. पाच दहा मिनिटात संपवतो मी आता. इन बैलिस्टिक केसेस द अपोजिशन जो भी फायर आर्म में, तो उसमें परमिशन होना चाहिए. सपोज आप कुछ भी फायर आर्म आपके पास है, तो उसका अगर अंडर लाइसेंस नहीं है 325 इंडियन आर्म्स एक्ट, सो इट इज क्राइम. मर्डर, अटेम्प्ट टू मर्डर, उसने फायर आर्म पे यूज करके मर्डर किया है, देन फेक लाइसेंस, सुसाइड्स, डेकोइट राइट, दिस टाइप्स ऑफ केसेस कम्स अंडर बैलिस्टिक. तो उसमें बैलिस्टिक के केसेस में क्या हमारा जो वर्क प्रोसेस है वो वर्क लो कैसा है. First, identification of firearm, measurement of physical parameter of firearm, determine the caliber, if country made, then check the chambering, identification type of ammunition, physical parameter of ammunition, then head stamp marking, then test firing of firearm, comparison of firing pin impression, comparison of firing marks. This type of analysis hota hai. Then evidential material to be collected from scene of crime, that is firearm. Suppose we go to any crime scene and if there is a firearm case, then this type of evidence material we get, that are firearm, cartridge, bullet, spent cartridge case, clothing, skin and wash. This type of, jab bhi kisi ne fire kiya hai, to uska hand wash ka sample lena chahiye. Firearm in general considered uske ye diya hai safety, kuch firearm misfire kuch hote hai, to सपोज इट इज स्टैंडर्ड वेपन है, तो उसमें सेफ्टी कुछ ये रहते हैं, तो ये पिन करने के बाद अगर हमने ट्रिगर भी दबाया तब भी वो फायर में हुआ. दिस टाइप ऑफ सेफ्टी प्रिकॉशन आ गए. बैलिस्टिक जो है, तो उस बैलिस्टिक के केस में इन दिस केस कंपैरिजन माइक्रोस्कोप करके हमें ये करता है पता चलता है कि वो है कि नहीं. हैकिंग, डिनायल ऑफ सर्विस अटैक, सॉफ्टवेयर ट्रायल, पायरेसी, पोर्नोग्राफी, साइबर क्राइम में आ गए. तो इस बैलिस्टिक जो केसेस है, तो बैलिस्टिक केसेस में हम लोगों को दो तीन चीजें की जरूरत है. फर्स्ट थिंग, जो जिसने फायरिंग किया है उसका पता होना चाहिए, पता करना चाहिए. तो उस पता करने के लिए हैंड वॉश जो है, तो उसके हैंड वॉश में सैंपल आने के चांसेस है. देन सेकंड क्वेश्चन इज वेदर वो जो बुलेट है उस फायरआर्म से हुई है, तो उसके जो स्क्रैचेस एंड ऑल मार्क्स जो है, तो कंपैरिजन मार्क से स्टैंडर्ड जो भी वेपन है उससे कंट्रोल फायरिंग करके जो बुलेट है उसके मार्क्स एंड ऑल दी दोनों मार्क्स कंपैरिजन करके हम पता कर सकते हैं कि ये वेपन से ये फायरिंग हुई है. देन रेंज ऑफ फायरिंग, ब्लैकनिंग, टैटूइंग एंड दिस थ्री जो सीन है नेट भी चेक कर सकते हैं. ब्लैकनिंग, टैटूइंग, तो अगर क्लोज फायरिंग है तो उधर, अगर सपोज किसी ने हाथ से इधर से क्लोज रेंज फायरिंग की है, तो इधर पूरा ब्लैक जबकि ये है अपना बुलेट अंदर है. अगर थोड़ा मतलब इतने दूरी से क्या है, तो जब जो भी है ऐसा स्पार्कल के पोर्शन पोर्शन आ जाएंगे, दैट मींस दैट इज ब्लैकनिंग. एंड बहुत दूर से फायरिंग है तो पूरा मतलब पैटर्न जो है पैटर्न है. साइबर क्राइम में आइडेंटिफिकेशन, सीजर एक्विजिशन, ऑथेंटिफिकेशन, एनालिसिस, प्रेजेंटेशन एंड प्रिजर्वेशन. This precautions while acquisition, fast block, tableau. This is authentication hash value. जो भी कोई एक्टिविटी आप लैब में भेज रहे, कोई भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस, तो उस डिवाइस भेजते समय जो भी इलेक्ट्रॉनिक डाटा है उसकी हैश वैल्यू निकालनी चाहिए. उसके लिए कुछ सॉफ्टवेयर है, उस सॉफ्टवेयर से आप अगर हैश वैल्यू निकालेंगे तो उससे ये होगा कि जो भी है वो हमें पता चलेगा कि क्या है. जो भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस है उसमें कुछ डिलीटेड फाइल्स है क्या, देन स्लैक स्पेस, अनलोकेटेड स्पेस, फ्री स्पेस, लॉस्ट क्लस्टर ब्लॉक, लॉग एंट्रीज, एंट्री रजिस्टर एंट्री, सिस्टम स्पेस, कुकीज, तो उसमें इलेक्ट्रॉनिक स्पेस क्या है वो सब पता करके हमें पता चल सकता है. डिलीटेड फाइल्स है, अनलोकेटेड स्पेस से लॉग एंट्रीज है,
कुकीज है उससे फ्री स्पेस, इससे हमें पता चलता है। कीवर्ड सर्च, कोई केस है उसका कीवर्ड डाल के हम लोग सर्च करते कर सकते, क्योंकि जो हार्ड डिस्क है और 2 GB का उसमें बहुत सारा डाटा होता है, तो वो डाटा जिससे हमें स्क्रीनिंग करना है, वी हैव टू स्क्रीन आउट। तो इफ वी हैव सम कीवर्ड कीवर्ड अबाउट द केस देन वी कैन सर्च बाय यूजिंग कीवर्ड्स। सेल ब्राइट यूनिवर्सल मेमोरी एक्सचेंजर, जो भी मेमोरी है प्राइमरी मेमोरी वो एक्सचेंज करके हम लोग ले सकते हैं। देन टैबलू फॉरेंसिक डुप्लीकेटर, जो भी हार्ड डिस्क है, वी आर नॉट टेकिंग हार्ड डिस्क डायरेक्टली फॉर एनालिसिस, तो उसकी जो है कॉपी हम लोग बनाते हैं। तो उस कॉपी करने के लिए वी हैव जो इन्वेस्टिगेशन IO है, IO को उस हार्ड डिस्क जो है, सपोज हार्ड डिस्क ऑफ 2 GB 2 GB की है, तो 4 GB के 2 हार्ड डिस्क लैब में डिपॉजिट करना चाहिए। वो दोनों हार्ड डिस्क का फिर हम लोग जो है डुप्लीकेट में डाटा करके ओरिजिनल जो एग्जिबिट है, ओरिजिनल एग्जिबिट वो वैसे ही रखते हैं, उस पर कुछ भी ये करते नहीं। टैगिंग, दिस वन इज टैगिंग, देन लेबलिंग, देन केसेस एनालाइज जो है, उसमें बहुत सारे केसेस, बॉम्ब ब्लास्ट सर्किट जो है, कोई भी बॉम्ब ब्लास्ट, मालेगांव ब्लास्ट है या कुछ कोल्हापुर में कुछ ब्लास्ट, पुश पुल अगर मैकेनिज्म, उस सर्किट का कौन सा मैकेनिज्म वो एनालिसिस कर सकते हैं, पुश पुल है या कुछ है, ETSN है, थ्रिपनिंग, देन कुछ खंडनी का केस है, उस टाइप के केसेस वॉइस एनालिसिस ऑल दिस टेक्निक का यूज करके, ये दीज आर द केसेस व्हिच देन अनदर वन इज टेप ऑथेंटिकेशन, आइडेंटिफिकेशन ऑफ पर्सन सोली बाय देयर स्पीच। द एम ऑफ स्पीकर आइडेंटिफिकेशन इज टू कंपेयर द वॉइस सैंपल्स फ्रॉम द अननोन स्पीकर विद द नोन सेट ऑफ सैंपल्स, कंट्रोल सैंपल उसे हम लोग बोल सकते हैं, डिटरमाइन वेदर इट वॉज प्रोड्यूस्ड बाय एनी ऑफ द अदर नोन स्पीकर, ये करते हैं। स्पीच जो है नर्वस सिस्टम, रेस्पिरेटरी सिस्टम, देन ये स्पीच का ये है किडनैपिंग, किस टाइप के केसेस ये टिप ऑथेंटिफिकेशन आते हैं, दैट इज किडनैपिंग फॉर रैंसम, देन ब्राइबरी केस, कॉल गर्ल रैकेट्स, ऑब्सेंस टेलीफोन कॉल, बॉम्ब थ्रेट कॉल्स, टेररिस्ट टू क्लेम क्रेडिट फॉर इंटरेस्ट, टेररिस्ट एक्शन, फॉल्स टेलीफोन मैसेजेस एंड डिस्प्यूटेड कॉन्वर्सेशन, दिस इज रिसीव फ्रिक्वेंसी डाटा। जो भी अभी मैं बात कर रहा हूँ इधर, तो जो भी बातचीत होती है उसका रिकॉर्डिंग अगर हमारे पास है, उसको हम क्वेश्चन रिकॉर्डिंग बोलते हैं। तो उस क्वेश्चन रिकॉर्डिंग जब भी हमारे पास है, उसका हम लोग जो है स्क्रिप्ट बनाते हैं, क्या क्या उसने बातचीत हुआ है, वो स्क्रिप्ट का फिर उसमें से जो भी है बात हुए है, मतलब कॉन्वर्सेशन है, तो इन दैट कॉन्वर्सेशन जो भी वॉयस है, AIO इन इंग्लिश एंड AIO दैट इन मराठी, तो उस वॉयस का हम लोग एनालिसिस करते हैं। सपोज एक मराठी वर्ड है हा, तो उसमें हा प्लस आर, आ इज वॉयस, तो दिस वॉयस वी आर टेकिंग फॉर एनालिसिस, एंड उसका स्पेक्ट्रोग्राम जो है, उस स्पेक्ट्रोग्राम ये जो है उसके फ्रिक्वेंसी पैटर्न फिर मैच करके वो स्पीकर जो है, तो ऐसे कॉन्वर्सेशन में 10 या 12 वर्ड मैच करके हम लोग पता कर सकते हैं। फर्स्ट वन इज क्रिटिकल लिसनिंग, वो क्रिटिकल लिसनिंग करके हमें पता चल सकता है उसका टोन कैसा है। जैसे हम लोगों को कोई भी नंबर अगर ये नहीं है, मतलब कोई फोन कॉल आता है और वो मेमोरी में भी ये नहीं, हमने सेव नहीं किया उसका कॉन्टेक्ट नंबर और हम लोगों ने फोन उठाया, अगर पहले हमारे 2-3 बार बातचीत हुई तो हम लोगों को पता चलता है अरे इसका इसका कॉल है, तो क्रिटिकल लिसनिंग करके पता चलता है कि अरे ये इसका कॉल है कि नहीं। कॉम्पैक्ट DVDs, ऑडियो कैसेट्स, माइक्रो कैसेट, डिजिटल रिकॉर्ड, मोबाइल मेमोरी कार्ड, दिस टाइप्स ऑफ कॉल। तो किस कभी कभी क्या होता है, उस इसमें हमें क्वेश्चन सॉरी कंट्रोल जो है, कंट्रोल वॉइस जो है वो मिलने के चांसेस नहीं, तो कुछ केसेस में सपोज कोई आदमी है वो टेररिस्ट है, तो अगर इंडिया में नहीं तो उसका प्रीवियसली कुछ कॉन्वर्सेशन हुआ है किसी के साथ, उस कॉन्वर्सेशन के वॉइस, कॉन्वर्सेशन के वॉइस का जो है वो निकाल के हम लोग मैच कर सकते हैं। ऐसे भी कुछ केसेस में हम लोगों ने एनालिसिस करके रिपोर्ट दिया है। देन कॉम्पैक्ट डिस्क, DVD, ऑडियो कैसेट, दिस टाइप्स ऑफ एग्जिबिट्स, एंड उससे CCTV फुटेज, स्टैबिंग, इमेज एनहांसमेंट, थेफ्ट इन डार्क, इमेज मॉर्फिंग, दिस टाइप ऑफ एनालिसिस इज डन इन दिस टेप आइडेंटिफिकेशन टेस्ट, दिस वन इज ओरिजिनल इमेज एंड आफ्टर एनहांसमेंट सी द क्लियरिटी ऑफ इमेज, वीडियो फॉरेंसिक एनहांसमेंट यू सी। देन दिस वन, सपोज समवन सम व्हीकल हैज डन एक्सीडेंट और एनी क्राइम इज डन बाय एनी व्हीकल,
तो कुछ सीसीटीवी जो है, सीसीटीवी में अगर उसका इमेज हुआ है तो ये जो है एम्पेड भाई और इससे हम लोग ये इसका ये कर सकते हैं क्या नंबर है सपोज इफ यू सी ओरिजिनल, तो इससे तो हम लोग ये नहीं कर सकते, इमेज नहीं कर सकते इसका क्या नंबर है, बट वो सॉफ्टवेयर में अगर वो फाइल दे दिया तो वी गेट सच ए डी एफ 6361 जे, दिस टाइप ऑफ नंबर इज देयर. So this one is analysis. If we see this vehicle, so say its length and all these things can be done. Then morphing also analyzing. We are analyzing morphing cases. Then edited image. This type of analysis is done. So if we see, this is edited image. In original actual image, there is pistol on table. But if you see here, there is the pistol. So what they have done, they have removed, cut this portion and taken this portion and attached here. That means this firearm is get removed. If you see and there is this black hole is coming. That means there is editing in image. Editing of image is done. If you see same or different, then that is anthropometric, photogrammetry and superimposition. These types of face image photo, these are same or different? If you see, these are same. General identical division, in this division, firearm, petroleum, hydrocarbon residue. These type of cases received. Then acidic poisoning case, NDPS I already discussed. Ganja, then this from Ganja. Chirus we are receiving. This is Raman spectrometer. Jo bhi addiction cases hai, that can be analyzed by using petroleum product. This is DHA. Important cases, rave party cases that we are analyzed. Mifedrone, NDPS drugs. Thank you. Any question? Okay. Thanks for listening. Good day. Kiti minute aale?